अपनी शक्ल दिखाने से मना किया था ना, तो क्यों आए यहाँ पर? मुझे जरूरत है तुम्हारी। क्यों जरूरत है? नहीं जी सकता तुम्हारे बिना। मेरे साथ चलो, तुम्हें आना होगा। बहुत देर कर दी तुमने। मेरी जिंदगी पूरी तरह बदल चुकी है। उस आदमी को देख रहे हो? मेरी उससे शादी होने वाली है। 4 दिन बाद मेरी शादी है।